बास में बैठे ये लड़की अपने बच्चे को जब दूध पिलाने वाली थी तभी सामने बैठे ये दो दरिंदे उसके वीडियो बनाने लगती है। ये देख के लड़की बहुत ही घबरा जाती है, लेकिन भूख के कारण बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था। तब ये लड़की वापस से अपने बच्चे को दूध पिलाने जाती है, लेकिन वापस से ये दो दरिंदे इस लड़की की वीडियो बना लेती है। पीछे के सीट पर बैठे ये दोनों कपल ये सब देख रही थी, जिसके बाद बास में बैठे लोगों ने इन दो दरिंदे के साथ जो किया उसे देखकर आप भी चौंक जाओगे। लेकिन उससे पहले राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर से लिख कर जाना। और लास्ट में बास में बैठे सभी लोग इन दो दरिंदे के सामने खड़ा हो जाती है, जिसे लड़की बच्चे को दूध पिला देती है।